young minds, you are the best thing since sliced bread. But only if you decide to rise. Let me say a line that shook me. I'm humble enough to know that I'm replaceable at work. But I'm confident enough to know it would take 4 people. This isn't arrogance. This is ownership. आज की दुनिया में सच है, जॉब्स रिप्लेस हो सकती है, रोल्स रिप्लेस हो सकते हैं और लोग रिप्लेस हो सकते हैं, पर जब तुम अपने स्किल्स, माइंडसेट, डिसिप्लिन और कैरेक्टर पे काम करते हो, तुम सिर्फ रोल प्ले नहीं करते, तुम स्टैंडर्ड सेट करते हो। और जब तुम स्टैंडर्ड बन जाते हो, रिप्लेसमेंट मुश्किल हो जाता है, क्योंकि तुम इम्पोर्टेंस मांगते नहीं, तुम वैल्यूएबल बन जाते हो। लिसन केयरफुली, यू आर नॉट हियर टू कम्पीट विद अदर्स, यू आर हियर टू आउटग्रो योर ओल्ड सेल्फ। खुद को प्रायोरिटी बनाओ, खुद पे काम करो डेली, क्योंकि जब तुम खुद के लिए इनफ बन जाते हो, दुनिया तुम्हें रिप्लेस नहीं कर पाती। Today, don't scroll, don't wait, don't doubt. Pick one skill, one habit, one goal, and start building the version of you that no one can ignore. Your future is watching what you do next.